الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين رحمة للعالمين شفيع المذنبين خاتم النبيين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العلي العظيم. محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ و صحبہ و بارک و سلم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا رحمة للعالمین وعلى آلک وأصحابک یا شفیع المذنبین. حمد و صلاۃ کے بعد قرآن کریم کی سورۃ الروم کی تفسیر کا بیان جاری ہے. گزشتہ کچھ جمعے پاکستان میں نہیں تھا, اس لیے جس آیت پر جاتے ہوئے بیان کیا تھا وہی آیت پھر پڑھی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے حق بیان کرنے, ہم سب کو حق سن کر اس کو قبول کرنے, اس پر عمل کرنے اور اس پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. ماہ صفر المظفر شروع ہوا ہے اور یہ اس کا پہلا جمعہ ہے. ماہ محرم میں جن ہستیوں کی یاد منائی جاتی ہے, خاص طور پر سب سے زیادہ ذکر نواسۂ رسول, سبت رسول, ریحان رسول, سردار نوجوانان جنت, جگر گوشہ بتول, فخر کونین سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر ہوا. ماہ سفر ان کے بھائی
حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کا مہینہ ہے۔ اللہ تعالی ان ہستیوں کے صدقے ہم سب پر کرم فرمائے اور ہم سب کی مغفرت فرمائے۔ ام المومنین حضرت سیدہ میمونہ، ام المومنین حضرت سیدہ جویریہ رضی اللہ تعالی عنہما، ان کا بھی یوم وصال اسی مہینے میں۔ حضرت سیدنا بابا بلے شاہ صاحب قصوری، ان کا عرس بھی اسی مہینے میں۔ متعدد ہستیوں کی یاد منائی جاتی ہے۔ پاکستان کے روحانی تاجدار حضرت سیدنا داتا گنج بخش علی حجویری رضی اللہ تعالی عنہ کا وصال 9 محرم کو ہوا، مگر ان کا عرس 18-19-20 صفر کو منایا جاتا ہے۔ اللہ تعالی ان کے صدقے اس وطن پر خاص کرم فرمائے۔ ذکر تھا اس آیت کے حوالے سے جو باتیں آپ کو سنا چکا، مہربانی، بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ تمہارے لیے تمہاری ہی جنس سے جوڑے بنائے، یعنی انسان بنائے ہیں تو انسان میں مرد اور عورت جوڑے بنائے، کہ ان سے آرام پاؤ اور تمہارے آپس میں محبت اور رحمت رکھی۔ بے شک اس میں نشانیاں ہیں دھیان والوں کے لیے، جو دھیان کرتے ہیں ان کے لیے اس میں نشانیاں ہیں۔ آپ کو بہت سی باتیں سنا چکا۔ حضرت آدم علیہ السلام پہلے انسان، اللہ نے زمین سے مٹی منگوائی، ان کا خاکی پتلا تیار کیا، اپنی عزت والی روح سے ان میں پھونکا۔ وہ جنت میں رہتے تھے، اللہ نے انہی سے ان کے جوڑ حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا کیا۔ یہ اللہ کی قدرت کاملہ۔ بچے کی پیدائش کا سبب مرد اور عورت ہوتے ہیں، دونوں نہ ہوں تب بھی اللہ پیدا کر سکتا ہے۔ حضرت آدم کو بنایا، مرد ہے عورت نہیں ہے، اللہ نے حضرت حوا کو بنایا ان کی بائیں پسلی سے۔ کہا جاتا ہے مرد کی ایک پسلی بائیں طرف کی کم ہوتی ہے، یہ بھی ایک نشانی ہے۔ یہ دونوں جنت میں، اللہ نے ان کو جنت میں رکھا، میاں بیوی کا رشتہ قائم ہوا دو انسانوں کے درمیان جنت میں۔ لفظ بی بی ہے مگر لوگوں نے کہہ کر بیوی بنا دیا، حالانکہ بیوی لغت میں کوئی لفظ نہیں، لیکن اب عام ہو گیا، بیوی کہتے ہیں میاں بیوی، لفظ میاں بیوی تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام کا نکاح ہوا، ان کو اللہ نے زمین پر اتارا، کیونکہ ان کی پشت میں ان کی تمام اولاد زمین پر آئے، زمین پر انسانی نسل کا سلسلہ شروع ہوا۔ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں طوفان آیا، سوائے مسلمانوں کے جو ایمان لائے تھے سب ختم ہو گئے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے 3 بیٹے جن کی اولاد اب دنیا میں پھیلی ہوئی ہے، سام، حام اور یافث۔ میاں بیوی کا رشتہ جنت میں قائم ہوا تھا، درود شریف کی برکت سے قائم ہوا تھا۔ حضرت حوا کا مہر کیا تھا؟ آپ سونا چاندی نقدی لکھواتے ہیں، ان کا مہر
नबी पाक पर दुरूद व सलाम था। ये उसी की बरकत है सारी नस्ल इंसानी। दुनिया में इंसानी सिलसिला फैला, जितने रंग मिट्टी के हैं उतने रंग इंसानों के हैं। हर मिट्टी का मिजाज अलग है तो इंसानों के मिजाज भी अलग है। अल्लाह ताला फरमाता है, तुम्हारे लिए इंसानों तुम्हें बनाया है तो तुम्हारे लिए तुम्हारी जिन्स में से जोड़े बनाए ताकि उनसे आराम पाओ। पता चला मियाँ बीवी एक दूसरे के आराम के लिए होते हैं, तकलीफ़ के लिए नहीं होते। अल्लाह ने जोड़ बनाया है, मर्द के लिए औरत बनाई है, तो उस औरत से आराम मिलना चाहिए, आपको भी उसे आराम पहुंचाना चाहिए। अल्लाह फरमाता है ये उसकी निशानियों में से है, तुम खुद से ये नहीं कर सकते थे, ये अल्लाह की मेहरबानी है कि उसने तुम्हारे लिए औरत को हलाल कर दिया, जोड़ बना दिया। वजअला बैनकुम मवद्दतन व रहमा, और तुम्हारे आपस में मोहब्बत और रहमत रखी। इस पर उलमा ने तफसीरों में बहुत कुछ लिखा है। ये अल्लाह ताला की मेहरबानी के दो अजनबी एक दूसरे के जीवन साथी बन जाते हैं, एक दूसरे के जान निसार करने वाले बन जाते हैं, दुख दर्द के शरीक हो जाते हैं, एक दूसरे के लिए आराम का बाइस हो जाते हैं। ये अल्लाह की निशानियों में से है। तो इंसान को चाहिए कि वो अल्लाह को राज़ी रखे जिसने उस बंदे पर इतनी मेहरबानी की। हम लोग शुक्र नहीं करते, हमारे लिए कितनी नेमतें हैं हम अल्लाह को याद नहीं करते। हमें ख्याल रखना चाहिए, ये अल्लाह ही की मेहरबानी है कि हम पर औरतें हलाल हुईं। मियाँ बीवी के हवाले से हुकूक़ और फ़राइज़ मैंने ज़िक्र किया था कि मैंने 6 जुम्मे मुसलसल इस मौजू पर गुफ्तगू की थी। ये बैठे हैं यूसुफ़ साहब, इनके पास से वो 4 कैसेटें मिली, शायद आप लोगों ने चढ़ा दी हैं, हैं? अभी तक ये कह रहे हैं अपलोड नहीं की हैं, वो ये अपलोड कर दें तो आप सबको वो सारा बयान सुनने को मिल जाएगा। उसमें बहुत सारे वाक़यात मैंने बयान किए, मुख्तसरन कुछ बातें करूँगा। हज़रत आदम और हव्वा कैसे रहते थे, नबियों की बीवियाँ, नबियों के साथ क्या ताल्लुक़ रहा उनका, ख़ुद हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालिही वसल्लम जिनकी ज़ात में हमारे लिए बेहतरीन नमूना, उन्होंने अपनी अज़वाज मुतहरात पाक बीवियों के साथ कैसा सलूक रखा। क़ुरान करीम की सूरह अहज़ाब की शुरू आयतों में आपको बयान मिलेगा। अल्लाह फरमाता है, ए नबी की औरतों, ए नबी की बीवियों, तुम दूसरी औरतों की तरह नहीं हो, क्यों कि तुम नबी की औरतें बन गई हो। नबी की बीवी बनने की वजह से अब कोई और औरत उनकी तरह नहीं, वो दूसरी औरतों की तरह नहीं। तो जब नबी की निस्बत से बीवियों को इतनी शान है, नबी की कितनी शान हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिही वसल्लम ने ज़्यादा निकाह क्यों किए वो भी आपको सुना चुका हूँ, उसमें कितनी हिकमतें हैं। नबी पाक ने
ظاہری طور پر دنیاوی لحاظ سے جب عمر شریف 25 برس کی ہوئی تو پہلا نکاح فرمایا تھا ام المومنین ملکہ عرب حضرت سیدتنا خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے۔ اس وقت ان کی عمر 40 برس تھی، 15 برس زیادہ گنتی میں۔ 25 برس اس خاتون کے ساتھ ہنسی خوشی گزارے۔ ہمارے جوان مشہور ہیں کہ جوانی دیوانی ہوتی ہے، نبی پاک نے 25 برس کی عمر میں نکاح فرمایا اور 25 سال اس خاتون کے ساتھ گزارے جو عمر رسیدہ تھی، 6 اولادیں ہوئیں۔ خوشی کے ساتھ، ہنسی خوشی کے ساتھ، اگر عورتوں کی طلب ہوتی تو جوانی میں نکاح کرتے۔ 50 برس کے بعد جب نکاح کیے ہیں تو وہ ان میں حکمتیں ہیں، جن عورتوں سے نکاح کیے ان کی وجہ سے ان کے قبیلے ایمان لائے۔ اسلام کی کتنی اور اس میں فائدے والی باتیں ہوئیں۔ خود ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ جو واحد کنواری خاتون، باقی سب کوئی ایک دفعہ کی بیوہ، کوئی 2 دفعہ کی، کوئی 3 دفعہ کی، تاکہ بیوہ سے بھی لوگ نکاح کر لیں، اس زمانے میں نہیں کرتے تھے، نبی پاک نے کر کے اس کی بھی ترغیب دی۔ ایک حضرت عائشہ تھیں جو کنواری تھیں، نبی پاک کے بعد کتنا عرصہ رہیں اور ان سے کتنی باتیں امت کو پہنچیں، کتنا فیضان پہنچا۔ جو لوگ تعدد ازواج، زیادہ شادیوں پر اعتراض کرتے ہیں، میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں، مجھے یہ بتاؤ، اگر عیسائی ہو، یہودی ہو، ہندو ہو، تو ہندوؤں کے رام اور کرشن کی کتنی عورتیں تھیں، کنہیا کی کتنی عورتیں تھیں؟ 800 اور 1000 تک لکھا ہوا ہے۔ داؤد علیہ السلام کی 100 بیویاں تھیں۔ اگر یہودی ہو، داؤد علیہ السلام کو مانتے ہو، ان کی کتنی تھیں؟ اعتراض کی کیا گنجائش ہے؟ شرعی طور پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سید المعصومین ہیں، معصوموں کے بھی سردار ہیں، ان کے بارے میں کوئی غلط خیال لانا یہ ایمان والے کا کام نہیں۔ جو اعتراض کرتے ہیں ان کا کیا حال ہے؟ ان کو سوچنا چاہیے، نبی پاک کے زیادہ نکاح کرنے میں کتنی حکمتیں، اس پر میں نے پوری پوری تقریر کی ہوئی ہے، ابھی تو مختصراً آپ کو بتا رہا ہوں۔ میں نے یہ بھی آپ کو بتایا تھا کہ جنت میں ایک آدمی کو 100 آدمیوں کی قوت حاصل ہوگی۔ صحت مند آدمی کی جو قوت ہوتی ہے، ایک جنتی مرد کو کتنے آدمیوں کی؟ 100 آدمیوں کو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں 40 جنتی مردوں کی طاقت حاصل تھی، یعنی 4000 آدمیوں کے برابر طاقت تھی۔ اس کے باوجود انہوں نے کیسا گزارا، یہ تو ان کی پاک بازی کو ظاہر کرتا ہے۔ تو جو لوگ اعتراض کرتے ہیں وہ سمجھتے نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج کے ساتھ کیسا سلوک کیا، وہ بھی ہمارے سامنے ہے۔ جس بیوی سے پوچھیں وہ نبی پاک کی تعریف کرتی ہی نظر آتی ہیں اور ایسی باتیں کرتی ہیں جن سے ایمان بھی تازہ ہوتا ہے، پتہ چلتا ہے کہ حضور شان بشریت میں بھی سب سے اعلیٰ ہے، بشر ہونے کی بھی شان میں ان کا کوئی مقابل ہم مرتبہ نہیں ہے۔ نبی سارے محترم ہیں، مگر جو شان میرے نبی کی ہے وہ کسی اور کی اونچی، اسی لیے کہتے ہیں سب سے اولی اعلی۔ میں نے آپ کو بتایا اولی کے معنی پیارے کے، اعلی کے معنی اچھے کے۔
सारी कायनात में देख लें, नबी जैसा प्यारा भी कोई नहीं, नबी जैसा आला भी। सबसे औला ओ आला हमारा नबी, सबसे बाला ओ वाला हमारा नबी। सारे अच्छों से अच्छा समझिए जिसे है, उस अच्छे से अच्छा हमारा नबी है, उस अच्छे से अच्छा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो नबी पाक जैसा कोई नहीं। फिर उनके सहाबा को देखें, अहले बैत को देखें, औलिया उलमा सुलहा। मिसाल है, अल्लाह ताला ने फरमाया तुम्हारी ही जिन्स से, हर हम जिन्स अपने हम जिन्स से हम आहंग होता है, यानी उसकी तरफ उसका मैलान होता है। आप इंसान हैं, इंसानों की तरफ आपका मैलान होगा, रग़बत होगी। अपनी जिन्स से किसी को कोई शर्म नहीं होती। आदमी आदमी से शर्म उस तरह नहीं करता कि ये कोई और चीज़ है, मैं कोई और चीज़, दोनों इंसान हैं। हर जिन्स अपनी जिन्स की तरफ माइल होती है, फरिश्ता फरिश्ते की तरफ, इंसान इंसान की तरफ। इंसान का जिन्नों से निकाह जायज नहीं। बाज ने इस पर बहस की है और बहुत कुछ लिखा है। इंसान को जिन से मोहब्बत हो सकती, क्योंकि उसकी जिन्स दूसरी है। अल्लाह ने तुम्हारी ही जिन्स में से बनाए ताकि तुम्हारा दिल उनकी तरफ लगे। कशिश रखी औरत के लिए मर्द में, मर्द के लिए औरत में कशिश रखी। बनावट ज़ाहिरी साख्त में फ़र्क रखा। मैं बहुत सारी बातें खुल के नहीं कर रहा, पर्दे में करता हूँ ताकि नामुनासिब ना लगे। मर्द के चेहरे पे दाढ़ी उगाई अल्लाह ने, ये मर्द की जीनत है, शान है। अल्लाह का हुक्म नबियों की सुन्नत है। औरत के चेहरे पे नहीं होती, उसकी साइंस की वजह भी साइंस वालों ने बताई। टेस्टिकल्स जिनको कहते हैं आप, खुशिये, कुछ लोग कपूरे का लफ्ज़ बोलते हैं, मर्द के बाहर होते हैं, औरत के अंदर होते हैं। मर्द के बाहर हैं तो इसलिए उसको दाढ़ी उगती है, औरत के अंदर हैं तो उसके सीने पे उभार आता है। ये अल्लाह की हिकमतें हैं, अल्लाह ने उसमें तुम्हारे लिए कशिश रखी है। मर्द औरत के लिए, औरत मर्द के लिए, इन दोनों के दरमियान ये जो मोहब्बत और रहमत आ गई मियाँ बीवी के रिश्ते में, ये भी अल्लाह की तरफ से मेहरबानी है। ये अल्लाह की तरफ से, अजनबी हैं मगर मोहब्बत हो जाती है। कितनी हो जाती है, आप लोग शादीशुदा हैं, आपको अंदाज़ा होगा। ये मोहब्बत, शफ़क़त, मेहरबानी, हालांकि पहले जानते तक नहीं होंगे, देखा तक नहीं होगा, कोई रिश्तेदारी भी शायद नहीं होगी, लेकिन अब हर तरह का ताल्लुक हो गया। अब मोहब्बत भी हो गई, एक दूसरे के साथी भी बन गए। तो ये अल्लाह की तरफ से है, मेहरबानी है, ये इनाम है, मामूली बात नहीं है। हज़रत हसन बसरी, इमाम हसन बसरी हज़रत अली करम अल्लाह ताला वजहुल करीम के खलीफ़ा हैं, शान वाले ताबईन में, सहाबा को देखने वाले लोगों में, ताबईन में बड़ा मकाम है।
वो फरमाते हैं मवद्दत और रहमत, ये इशारे हैं। मवद्दत वो कहते हैं ये इसलिए कि तुम्हारा उनसे जिस्मानी ताल्लुक़ हो जाता है, और रहमत ये कि तुम्हें उनसे औलाद मिलती है, बीवियों से औलाद मिलती है, ये उन्होंने बयान किया है। अल्लाह ने बनाया है मिट्टी से इंसान को, किस चीज़ से बनाया, ज़रा ऊंची कह दीजिए, मिट्टी से। मिट्टी से पैदा करना और अजवाज को, बीवियों को उनके नफूस से बनाना, हज़रत आदम से हज़रत अव्वा को बनाया, और उनका आपस में महब्बत, शफ़क़त, रहमत, ये अल्लाह की तरफ से उनके इल्का हो जाना, उनमें डाला जाना। लआयातिल लिक़ौमी यतफक्करून, ये उन लोगों के लिए जो अल्लाह की सिफ़त और उसके अफ़ाल में गौर करते हैं, ध्यान देते हैं, उनके लिए कि वो मालूम कर लेते हैं कितनी हिकमतें हैं, कितनी शान वाली बातें हैं कि अल्लाह ताला ने ये जो इंसान बनाए, उनके जोड़े बनाए, इसमें कितने फ़ायदे रखे हैं, कितनी खूबियाँ रखी हैं। निकाह करना अल्लाह का हुक्म, नबी की सुन्नत, मगर जो कादिर ना हो निकाह करने पर, ये नहीं है कि जी वो उसके लिए कोई लोग कह देते हैं उसका जनाजा जायज़ नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। कितने साहबा ने नहीं किए निकाह, कितने औलिया ने नहीं किए, लेकिन जो कुदरत रखता है वो निकाह करे, वरना गुनाह से बचने के लिए कसरत से रोज़े रखे। सहाबियात भी थी, उन्होंने हुजूर के पास आके कहा कि जी हमसे ये सब कुछ नहीं हो सकेगा, नहीं की शादी। लेकिन बीवी सातिर होती है, सातिर का मतलब पर्दा पोशी करती है आपकी, उसकी वजह से आपका पर्दा रहता है। आजकल क्या हो रहा है, ड्रामों ने, फिल्मों ने, सोशल मीडिया ने, फेसबुक ने नौजवान लड़कों और लड़कियों को तबाह कर दिया, नस्लें बिगड़ रही हैं, गलत बातें सिखाई जा रही हैं, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटियों में शर्म व हया रुख्सत हो चुकी है, औरत को इश्तिहार बना दिया गया है। वही मर्द जब गाली देने पे आता है तो माँ बहन की गाली देता है, क्या इज्जत करता है वो औरत की, ना माँ की कोई इज्जत ना बहन की, उन्हीं के नाम से गालियाँ बनाई हुई हैं आप लोगों ने। ये सोचना चाहिए, हम अगर कुरान को समझें, गौर करें, तो पता चले कि औरत मर्द का ताल्लुक मियाँ बीवी की हैसियत से, बहन भाई की हैसियत से, माँ बेटी या बाप बेटी की हैसियत से कैसा है, उसको अगर हम गौर से देखें, समझें, तो समझ आता है। लेकिन हम लोग आज गैरों की पॉलिसियां अपना रहे हैं। एक नारा लगा था आज़ादी निस्वा, वुमेंस फ्रीडम, औरतों को आज़ादी मिले, औरतें क़ैद की ज़िंदगी गुजारती हैं, उनको आज़ादी चाहिए। किससे आज़ादी चाहिए, दीन से, सारे काम वही करती हैं, हलाल तरीक़े की बजाय हराम से करती हैं, मगर दीन से आज़ादी चाहिए, दीन के कवानीन से। तो जो दीन से आज़ाद होती हैं फिर कहीं की रहती नहीं, फिर ये बहाव उन्हें ऐसी तरफ ले जाता है जहाँ कोई साहिल नहीं मिलता, फिर वो तूफ़ान की नज़र हो जाती हैं, गर्क हो जाती हैं। तो ज़हन में रखें, औरत को इज़्ज़त दी है तो इस्लाम ने दी है। दीन इस्लाम से पहले औरत की क्या हालत थी, किताबें पढ़ें। बेटा अपनी सौतेली माँ को अपनी औरत बना लेता था, एक औरत के पास 10-10 मर्द आते थे, औलाद हो जाती वो 10 के 10 सामने खड़े हो जाते, वो जिसकी तरफ इशारा करती वो उसका बाप कहलाता। ये हालत, औरत खिलौना,
आज तक यूरोप की बातें अगर आप पढ़ें उनकी, वो औरत को आज भी खिलौना समझते हैं, उनके नज़दीक औरत की कोई इज्जत नहीं। माँ बनी तो शरीयत ने कहा उसके कदमों तले औलाद के लिए जन्नत है, बहन बनी तो उस पर नेमत और उसके साथ अच्छा सलूक करने पर आपको सवाब, बेटी है उस पर आपको सवाब, बीवी है उस पर आपको सवाब, और इनकी शान बताई गई, इनको इज्जत दी गई। आज वो औरत उसी दीन से आज़ाद होना चाहती है जिसने इज्जत दी, तो वो दीन से आज़ाद होकर फिर इज्जत पा सकती नहीं। आपके यहाँ औरत मार्च, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में बोर्ड बैनर लेके ख्वातीन ने, जो ख्वातीन क्या कहा जाए उनको, या तो वो हैं जो अपने शोहरों की दूसरी बीवियां हैं, या वो हैं जो मिजाज के तौर पर दुरुस्त नहीं हैं, उन्होंने कहा जी निकाह की पाबंदी ख़त्म करो, अपना खाना खुद गर्म करो, अपने कपड़े खुद धो, इस तरह के नारे लगाए सड़कों पर, मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, मैं जो मर्ज़ी करूं। तो तेरा जिस्म कहाँ से हो गया, तूने बनाया है, रब ने दिया है, ये रब का दिया हुआ है, रब की मर्ज़ी चलेगी तेरी मर्ज़ी। अगर यही बात है तो फिर मर्द भी कह सकते हैं, फिर और सारी चीज़ों पर भी हो सकता है कि हमारी मर्ज़ी। लेकिन मैंने इसलिए ये बातें की कि क़ुरान से, हदीस से, सुन्नत से अलग होकर हमें कोई इज़्ज़त, आराम, सुकून मिल सकता नहीं। आज़ादी का नारा लगाकर नतीजा क्या निकला, उस मगरबी मुआशरे में औरत बग़ैर निकाह के रहने लग गई। क्यों निकाह करेंगे, उनके यहाँ ऐसे कानून बन गए जिसमें पाबंदी होती है, मर्द मिसाल के तौर पर औरत से निकाह करोगे, रजिस्टर कराओगे, अगर तलाक़ की नौबत आ गई तो आधी जायदाद औरत ले जाएगी। वो मर्द इसलिए निकाह ही नहीं करते, औरतें उनके साथ बग़ैर निकाह के रहती हैं, बच्चे भी हो जाते हैं, वो जब चाहती है चली जाती है, बच्चे बिखर जाते हैं, वही आगे हिप्पी बन के दुनिया भर में क्या करते हैं वो आपके सामने है। उस औरत को बजाय सुकून मिलने के और बर्बादी मिली, क्यों कि उसने इज्जत को नहीं पहचाना तो वो इज्जत पा सकी नहीं। हर औरत, वहाँ रेडियो चलते हैं, आप गाड़ी में जा रहे हैं, मुख्तलिफ चैनल हैं, एक चैनल ऐसा है जो आपको रिपोर्ट देता है, अगर आप वो सुने, हर मिनट में बताते हैं कि जी जिना हो गया, ज़बरदस्ती हो गई, तशद्दुद हो गया, ये हो गया, वो हो गया। आज तक उस मुआशरे में औरत ने बज़ाहिर आज़ादी हासिल की, मगर वही आज़ादी उसकी बर्बादी बन गई, कुछ ना मिल सका। आपके यहाँ मुआशरे में तलाक़ का तसव्वुर नहीं था, लोग डरते थे, अब तलाक़ आम हो गई है, ड्रामों में यही सिखाया जाता है। माँ बाप अच्छी तरबियत करते थे, बेटे को सिखाते थे बीवी को कैसे रखना है, बेटी को सिखाते थे शौहर से कैसे बरतना है, ससुराल में कैसे रहना है, अब उल्टी बातें सिखाई जाती हैं और ड्रामे बताते हैं कि नहीं जी कोई बात सुननी नहीं, सहनी नहीं। नतीजे में फिर क्या होता है, किस तरह बिगड़ता है मुआशरा, वो आपके सामने है। तो मियाँ बीवी का रिश्ता मोहब्बत का था, रहमत का था, उसको नफ़रत या ज़हमत बना लेना या मुसीबत बना लेना ये हमारा अमल है, अल्लाह ने ऐसा हुक्म नहीं दिया। अल्लाह ने तो मेहरबानी रखी, रहमत रखी, उसमें मोहब्बत रखी और दिल में डाली, तो जो लोग सही तौर पर दीन पर अमल करने वाले उन्होंने कैसे रखा। मैंने आपको कुछ वाक़यात सुनाए थे, आप सुनते रहते हैं, उस वक्त जब मैंने ये मुसलसल बयान किए थे बहुत सी बातें की थी। हुकूक़ दोनों के हैं, फ़राइज़ भी दोनों के हैं, मर्द का दर्जा ज़्यादा है, वलिर्रिजाले अलैहिन्ना दराजा, क़ुरान ने कहा मर्द का दर्जा, क़ुरान ने बताया औरत पर अल्लाह ने रखा है। अब ये मर्द के ज़िम्मे है कि जिसको बीवी बनाता है उसको खाना पीना भी दे, पहनना ओढ़ना भी दे,
उसको रिहाइश भी दे। आजकल लड़कियां कहती हैं हमने ससुराल में नहीं रहना है, अलग रहना है। उसकी हैसियत नहीं है, वो कहाँ से दे। तो नान नफका सुखना, सुखना से मुराद एक कमरा उस घर में ऐसा हो जहाँ वो औरत रहे, बीवी आपकी, अगर वो अंदर से कुंडी लगा कर बैठना चाहे कोई उसको रोके नहीं। वो घर से बाहर जा रही है, अपना कमरा बंद करके जाना चाहे तो मना नहीं है, शरीयत इजाज़त देती है। लेकिन लोग बुरा मानते हैं, क्या हम पर एतबार नहीं है, हम चोरी कर लेंगे, हैं तुम कमरा बंद करके क्यों बैठी हो। ये हमारी गलत रस्में हैं, शरीयत ने इजाज़त दी है, मगर हमारे यहाँ शरीयत पर अमल नहीं होता। सास का एक ऐसा रूप आ गया, रिवायती सास, सारी औरतें एक जैसी नहीं होती, मगर बड़ा भयानक रूप आ गया। वो उसको बेटी नहीं समझती, बहू उसको माँ नहीं समझती, दोनों में लगाओ लगाई बुझाई जो होती है। फिर एक दूसरे की टो में रहना, ये भी एक बीमारी है। तजस्सुस, नहीं देखो क्या कर रहे हैं, क्या बातें हो रही हैं, जाओ देखो तुम्हारी भाभी क्या कर रही है। ये सारी बातें जो होती हैं ये मोहब्बत को ख़त्म करने वाली, जबकि अल्लाह ने ये रिश्ता क्या बनाया है, मोहब्बत का, मेहरबानी का। जो आई है घर में वो उस घर की हो गई, बेटियां आपकी चली जाएंगी, अपने बहू के साथ रहना है, उसको बेटी समझे, माँ बाप के घर नहीं जाने देना, वहाँ जाके रहने नहीं देना, वो बेटी है आखिर, उसके माँ बाप हैं, वो सब कुछ छोड़ के आई है, आप तो अपने ही घर में हो, वो तो सब कुछ छोड़ के आई है, तो आपको उसकी दिलजोई करनी चाहिए। और उसको भी चाहिए कि जब अपने शौहर को इज्जत दे, उसकी पसंद नापसंद का ख्याल रखे। मगर तवाज़ुन नहीं है नतीजे में जो कुछ हो रहा है मुआशरे में। तो अल्लाह फरमाता है हमने मेहरबानी रखी है, मोहब्बत रखी है, तो ये मियाँ बीवी का रिश्ता ऐसा होना चाहिए जो फिर जन्नत में ले जाए। हदीस शरीफ में है, वो बीवी जिससे उसका शौहर राज़ी हो, नमाज की पाबंद हो, रोज़ा रखती हो, गलत ना करती हो, गलत से मुराद हराम खाना करना, तो ऐसी औरत जन्नत के जिस दरवाज़े से चाहे जन्नत में दाखिल हो जाए। उस औरत के लिए कहा, और मर्दों को क्या कहा, उनका ख्याल रखो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तलकीन फरमाते थे, ऊँटों पर औरतें बैठी थीं, दौड़ाने वाले ने उनको तेज़ दौड़ाना चाहा, फरमाया ये आप गीने हैं, मतलब कांच की तरह नाजुक हैं, इनको आराम से, औरतों को आराम पहुंचाओ। कितना ख्याल रखते हैं, आपकी जौजा मोहतरमा हज़रत सफ़िया ने ऊँट पर सवार होना था, हुजूर ने अपना घुटना पेश कर दिया, मेरे घुटने पे पांव रख के चढ़ जाओ। नबी ने ऐसा किया, हज़रत आयशा के साथ दौड़ लगा लेते हैं, वो प्याले में जहां मुंह रखती हैं वहां हुजूर ख़ुद मुंह रखते हैं। हंसी मजाक की सच्ची बात, झूठ नहीं, हंसी मजाक की बातें भी करते हैं। क्या मतलब कि ये प्यार का रिश्ता है, अगर खुशगवारी के साथ खुशी के साथ गुजारेंगे तो अच्छा गुजरेगा। रूठने की बात भी हो जाती है, कभी कभी किसी बात पे रूठ भी जाता है, मर्द भी रूठ जाता है, औरत भी, एक दूसरे को मनाने में कोई बुराई नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीवियों के साथ बैठ के घर के काम भी कर लेते थे, अपनी जूती मुबारक को जोड़ भी लगा लेते थे, उनके साथ बर्तन धोने में दूसरे कामों में तआवुन भी फरमा देते थे। ये हमारी तालीम है, वो कौनैन के वाली होकर कैसा सलूक कर रहे हैं। और आज हम सिर्फ ऑर्डर देते हैं, हमारे यहाँ सिर्फ यही है कि जी ऑर्डर दो। तो मियाँ बीवी का रिश्ता प्यार का रिश्ता, मेहरबानी का रिश्ता होना चाहिए। हम सबको कोशिश करनी चाहिए कि समझें, माँ तरबियत करे बेटी की कि शौहर के साथ कैसे चलना है, ससुराल के साथ कैसे चलना है। बाप तरबियत करे बेटे की कि बीवी के साथ कैसे रहना है, उसके ससुराल के साथ कैसा सलूक रखना है, मगर सिखाया नहीं जाता, उल्टी बातें सिखाई जाती हैं। नतीजा क्या है, बस्ती नहीं है, घर टूटते हैं, जो भी कुछ नतीजे आते हैं आपके सामने। मियाँ बीवी को लड़वाने वाला,
यानी होते हैं ना कुछ लोग खामखा जाके बहकाते हैं, शैतान के सबसे ज़्यादा करीब होते हैं वो। और जो लोग ऐसा करते हैं, मैंने आपको सुनाया था रिवायत में, शैतान समंदर पे अपना दरबार लगाता है, उसके चेले आते हैं, मैंने ये कर दिया, वो कहता है मैंने कत्ल कर दिया, वो कहता है मैंने चोरी करा दी, ये करा दिया, वो करा दिया, एक कहता है मैंने मियाँ बीवी में जुदाई डाल दी। शैतान कहता है तू है मेरा असली चेला। ये उन लोगों के लिए जो उनके दरमियान लड़ाई डालते हैं, जो खुद सबब बनते हैं, उनको एक दूसरे के खिलाफ बहकाते हैं, उनकी बात हो रही है। तो आजकल हम सब ड्रामे जो देख रहे हैं, फिल्में जो देख रहे हैं, मुझे बताइए ये क्या करवा रहे हैं। तो जो गलत बात है वो गलत है, लेकिन सुलह की कोई कोशिश ना हो सके तो फिर दूसरे को ज़बरदस्ती भी रखना नहीं चाहिए। मसलन दोनों में ऐसी नौबत आ गई है कि वो निभा नहीं हो रहा, एक दूसरे को नहीं चाह रहे, तो फिर उनको ज़बरदस्ती एक दूसरे को रोकना भी नहीं चाहिए। कुरान में दोनों हुक्म है, भलाई के साथ रोक लो या भलाई के साथ छोड़ दो। तो अब वो कुछ लटकाते भी हैं, नहीं जी अब तलाक नहीं देंगे, जाओ खुला ले लो। अगर वो खुला लेने की इजाज़त दे रहा है तो रजामंदी तो दे रहा है। इस तरह की बातें फिर अदालत में जाए तो केस आते हैं, फिर उसके बाद क्या फसाद होते हैं। तो ये आपके माहौल ने, कुछ हिंदुओं का असर, कुछ ड्रामों का असर, कुछ अंग्रेज़ों का असर, कुछ नावाकफ़ी की वजह से माहौल बिगड़ा हुआ है। शरीयत बताती है मियाँ बीवी का रिश्ता प्यार का रिश्ता है, मेहरबानी का रिश्ता है, मगर कम घराने हैं जहाँ पर मेहरबानी होती है, वरना अक्सर ज़्यादती होती है। ऐसे ऐसे वाक़यात आके लोग सुनाते हैं कि जी ससुराल में पाबंदी है दुल्हन के लिए, वो अपनी मर्ज़ी की चीज़ मंगवा के खा नहीं सकती, अपनी मर्ज़ी से जा नहीं सकती, ये नहीं। कुछ मर्द ऐसे करते हैं, कुछ सास ससुर करते हैं, कुछ औरतें भी होती हैं जो शौहर को तंग करती हैं, बिला वजह नहीं बैठती हैं घर बार रहना, दोस्तों के साथ बातें करना। सबसे बड़ी मुसीबत आजकल ये मोबाइल फ़ोन है, एक एक सेकंड की रिपोर्ट इधर से उधर होती है, उससे और बिगड़ती हैं बातें, सहेलियां बिगाड़ती हैं कुछ और। हमें तो कहा गया ऐसे सवाल भी नहीं आपस में एक दूसरे से करने दें, क्यों तुम्हारे अभी तक कोई औलाद क्यों नहीं हुई, क्या हो गया, तुम छुट्टी पे क्यों नहीं जाती हो, घूमने क्यों नहीं जाती हो। उसको कहते हैं, मर्द को भी कहते हैं इस तरह कहने वाले, तो अपनी बीवी के साथ सख्ती क्यों नहीं रखता है। ये लड़वाने वाली बातें हैं, इससे मोहब्बत रहती नहीं और आप गुनाहगार बन जाते हैं। तो अल्लाह ताला हिदायत अता फरमाए। तो मियाँ बीवी का रिश्ता अल्लाह की निशानियों में से, अल्लाह की निशानियों में से है, उसकी मेहरबानी है कि उसने औरतें तुम पर हलाल कर दी, तुम उनसे आराम पाओ, तुम्हारे दरमियान मोहब्बत रख दी, रहमत रख दी। और अल्लाह फरमाता है इसमें फिक्र करने वाले, गौर करने वालों के लिए निशानियां हैं। अगर आप सोचें कि शादी के बाद क्या कुछ आपको राहत मिलती है, औलाद मिलती है, कितनी और सहूलतें, कितने और फ़ायदे, तो आप सोचते जाएंगे अल्लाह की तरफ से जो इनाम हुआ है वो आपको समझ आता जाएगा। आप उसको हैरान होंगे कि इतनी मेहरबानी, इतना करम, ये इंसान ना शुक्रा हो गया, वरना अल्लाह ने इस पर बड़ा करम किया, उसके करम का कोई शुमार नहीं। हम निकम्मे, नालायक, बेकदरे, हमें कदर नहीं है, वरना उस रब की बड़ी मेहरबानियाँ हैं, बेशुमार मेहरबानियाँ हैं। हमें शुक्र भी करना चाहिए और उसकी नेमतों का सही इस्तेमाल भी करना चाहिए। शादी की रस्में हमारे यहाँ वो भी एक वबाल बन गई। कितने दिन तक शादी का जनाब तैयारी करनी है, ये करना है, वो करना है, दो दो तीन तीन चार चार महीने दर्जियों के फेरे हैं जी, जोड़े बनाने हैं जी, ये करना है, फिर तकरीबात कितनी हमने बना ली, हालांकि एक निकाह और एक वलीमा,
ये दो प्रोग्राम होते हैं, आपने उसके साथ और कितने बना लिए, उसमें ख़र्चा कितना कर रख लिया। वो बकायदा लोग जहेज मांगने लग गए, इतने ही भिखारी, उनको चाहिए चंदा कर लें। अगर इतने ही ज़रूरतमंद हैं तो जाएं कहीं चंदा कर लें, लोगों से कह दें हम मुस्तहिक हैं, हमारी मदद करो। लड़की वालों से मांगते हैं, शर्म नहीं आती, लड़के अपने आप को जैसे बेच रहे हैं। अच्छा जी, सोने की अंगूठी बना के दो जी, हीरे की अंगूठी बना के दो जी, क्या है ये सब कुछ, कहाँ से निकाली हैं ये बातें। ढोलकी बजानी है जी, उसमें भी दावत होगी। औरतें एक जोड़ा रोज़ पहनती नहीं हैं, उनको हर प्रोग्राम के लिए अलग जोड़ा चाहिए। आप तो एक ही जोड़े में चार प्रोग्राम अटेंड कर लेंगे, शरीक हो जाएंगे, उनको हर एक के लिए अलग चाहिए। कितना ख़र्चा, फिर कितना लोगों के लिए आने जाने के ख़तरे, देर करते हैं आधी आधी रात। वो तो अभी पाबंदी लग गई है हाल के टाइम पर, वरना लोग तीन तीन चार चार बजा देते थे, सिर्फ वीडियो ही बनती रहती थी। तो ये फजूल रस्में, खर्चे बढ़ाकर हमने अपने लिए मुसीबत कर ली। क्या कर ली कहिएगा ज़रा, ये थी नहीं शरीयत में, ऐसे अकाम नहीं है, ये हमने मुसीबत कर ली। कुछ हिंदुओं से ले लिए जी, मेहंदी होगी, माइयों होगा, उसमें और रोज़ बरोज़ इजाफा। पहले तो अंग्रेज़ ने आके 150 साल लगाया था, कुछ हमारी चीज़ें बदली। अब आपके पास टीवी आ गया, इंटरनेट आ गया, मिनटों में आपके यहाँ चीज़ें बदल जाती हैं। तो वो लोग जो कच्चे जहन के, जिनकी मालूमात नहीं है, वो इसी तरह होते हैं। अब औलाद को माँ बाप के हुकूक कौन सिखाए, माँ बाप को औलाद की तरबियत कैसे करनी है ये कौन सिखाए, दोनों नहीं सीख रहे, ना माँ बाप सीख रहे हैं ना औलाद सीख रही है। मियाँ बीवी के दरमियान क्या होता है, कौन सा हक है, कौन सा फ़र्ज़ है, नहीं मालूम। नतीजा क्या निकलता है, घरों में लड़ाइयाँ होती हैं, बेसुकूनी होती है। अगर शरीयत की तालीमात मालूम हो, गलत रस्मों से बचें। कितनी रस्में, मुझे तो नाम भी नहीं आते अगर देखा जाए तो। और जी आज चौथी है, उसके बाद फलाना है, हर मौके पे देना लेना, ये हम लोगों ने बना लिया, बोझ बन गया। आसान थी शादी, बोझ बना दी, जिसका नतीजा ये है जिनके पास पैसे नहीं हैं उनकी बच्चियां घरों में बैठी हैं। अच्छा जी, लड़की को पसंद करने के तरीक़े कैसे निकाल लिए, लड़के के लिए इजाज़त रखी है कि वो लड़की को देख ले, लेकिन कैसे देख ले, मुलाकात नहीं होनी है अलग, सिर्फ एक झलक देख ले, ताकि ये है कि बाद में शिकायत ना करें। लेकिन जनाब जी, पहले फ़ोन देंगे, घंटों बातें करेंगे जी, मिजाज पता चल जाए। पता कैसे चलेगा, फिर ऐसा पता चलता है कि किसी काम के नहीं रहते, आपको अंदाज़ा होना चाहिए। बिगाड़ है, मालूम हुआ जी महीना महीना, दो दो महीने, तीन तीन महीने घूम रहे हैं सिर्फ, और माँ बाप भी इजाज़त दे रहे हैं। शरान कोई इजाज़त नहीं। मंगनी जिसको कहते हैं अरबी में, खितबा, इंगेजमेंट, ये वादा होता है। इसका ये मतलब नहीं कि लड़की लड़के पर और लड़का लड़की पर हलाल हो गए, ये एक वादा है। अब आपने थोड़ा सा टाइम लिया, ठीक है, आजकल चूंकि लोग घरों में नहीं करते, हॉल में करते हैं। हालांकि पिछले दिनों कोरोना आया तो 20-20 आदमियों के साथ भी लोगों ने शादी की, 50-50 भी लोगों के साथ शादी की। लेकिन अब फिर वही 400 बुलाने हैं, 500 बुलाने हैं, और खाने तरह तरह के रखने हैं जिसमें खुश कोई भी नहीं होता, पैसे चले जाते हैं, लोग फिर भी शिकवा ही करते हैं। मैंने आपको बताया था ना, वो एक नवाब था, उसकी एक ही औलाद थी, वो जिस रियासत में रहता था उसके बच्चे की उसने शादी की, तो हर घर में उसने सोने का एक सिक्का भिजवाया, क्वाइन, गोल्ड क्वाइन, सोने का सिक्का हर घर में भिजवाया। लोग फिर भी खुश नहीं हुए, कहते हैं इतने अमीर था, दो दे देता। लोग किसी हालत में खुश नहीं है। अब आप कहते हैं हुकूमत कानून बनाए, कानून फिर आप तोड़ देते हैं, पुलिस को पैसे दे दिए, इधर दे दिए, टाइम ज़्यादा कर लिया, खाना एक डिश रखा आपने चार बना ली, आओ जी पुलिस वालों को भी खिला देंगे, वो भी राज़ी हो जाएंगे, चल जाएगा मामला। ये आपने खुद कर ली सारी बातें, नतीजा क्या है, मुआशरा ना हमवार हो गया, बैलेंस ख़त्म हो गया।
वो दो लोग जो आते हैं वो आपका कर्र फर शान देखकर देखते हैं कि इनके साथ ऐसा हो रहा है, उनकी भी लड़कियां हैं वो भी देखती हैं हमारे साथ ऐसा नहीं होगा, तो उनके दिल पे क्या गुजरती होगी। वो घरों में बैठी हैं, तो हमने शादी मुश्किल बना दी, गुनाह आसान हो गया। शादी सस्ती रहती तो फिर गुनाह के असबाब कम हो जाते। हमने अब भी नहीं सीखा, यानी इतनी कुछ बीत गई है फिर भी नहीं सीख रहे उन्हीं पुरानी रस्मों पे, गलत रस्मों पे। मैं हैरान होता हूँ, लोग आके सुनाते हैं 15-15 हज़ार रुपया एक आदमी का खर्चा शादी के मौके पर हाल वाले लेते हैं। जी ये खाने होंगे, इस तरह की कुर्सियाँ होंगी, ऐसे मेज़ होंगे, कुर्सियों को कपड़े पहना देंगे, औरतें जो आके बैठेंगी वो पर्दा नहीं करेंगी, कुर्सियों को पर्दा करा देते हैं। इतना खर्चा, ये मैं मामूली बता रहा हूँ जो ज़्यादा करते हैं। अभी कुछ बरस पहले पंजाब की एक शादी की खबर फेसबुक पर भी आई थी, टीवी पर भी चली थी कि इस तरह की शादी पाकिस्तान में किसी की नहीं हुई, इतना खर्चा किया था उसने। अब मुझे अभी पता चला है कि वो उनका हाल इबरत वाला हो गया है, जिन्होंने करोड़ों रुपए अरबों रुपए खर्च किए थे शादी में, अब वो खुद इबरत का निशान बन गए हैं। दिखावा, बनावट, इससे इंसान को कोई फ़ायदा। ऐ ज़ौक तकल्लुफ़ में है तकलीफ़ सरासर। पुरानी कहावत है, तकल्लुफ़ में तकलीफ़ ही होती है आसानी। इस्लाम ने सादगी सिखाई, खुशी करो, जायज़ खर्च करो, दिखावा फजूल खर्ची इसमें कोई भलाई। ऊंची कहिएगा नहीं, सिर्फ कार्ड जो छपता है ना दावत देने वाला, वो भी अब कहाँ तक पहुँच गई हैं बातें। पहले तो ये होता था छोटा सा सादा सा कार्ड बना लिया, पुराने ज़माने में कार्ड भी नहीं होते थे, किसी के ज़रिए पैगाम चला जाता था। अब जिसको कार्ड ना मिले, जी हमारे बेटे का अलग कार्ड नहीं आया, जी बेटी का अलग कार्ड नहीं आया, शिकवे भी होते हैं, हैं क्वेश्चन ऑफ इनविटेशन, मैटर ऑफ इनविटेशन बना लिया, उस पर भी लड़ाइयाँ होती हैं। कार्ड लाखों रुपए के बनने लग गए, सिर्फ कार्ड, जी याद रहेगा हमारी शादी का कार्ड याद, क्या है ये मुसीबतें हैं। इस्लाम इस चीज़ को पसंद नहीं करता। हमें अपनी ख्वातीन को भी और अपने मर्दों को भी, दोनों को सिखाना है, लड़कों को भी लड़कियों को भी। माँ बाप अगर गलत हैं तो माँ बाप को भी सीखना है, औलाद गलत है तो उसको भी सीखना, वरना खुशियाँ आ सकती। अच्छा जी, बात करने का अंदाज़, लहजा करख्त, घर में आके औरतों से करख्त लहजे में बात करेंगे, दोस्तों से जाके नरम लहजे में बात। क्यों भाई ये क्यों है? क्योंकि वहाँ चलती नहीं है, यहाँ रोब दिखाना। तो ये भी अब समझना चाहिए, हर घर में अगर हमें दीनी मालूमात हों और हम उन पर अमल करने वाले बन जाएं, तो हमारे घरों में खुशियाँ होंगी, खुशहाली होगी, बरकत होगी, मोहब्बत होगी। अल्लाह फरमा रहा है ये अल्लाह की निशानियों में से है कि उसने मियाँ बीवी में मोहब्बत रख दी, मेहरबानी रख दी, मगर हमने तकलीफ़ बना दिया। ये हमारे रवैये हैं, हमारा मिजाज है, हमने गलत किया है। हमें दीन सीखना चाहिए, दीन में हमारे लिए भलाई ही भलाई है। अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर हुक्म में हमारी बेहतरी है। पूछा गया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से, मर्द के लिए सबसे अहम कौन है? रिश्तेदारों में सबसे इम्पॉर्टेंट अहम कौन है? फरमाया उसकी माँ। पूछा गया लड़की से, उसके लिए सबसे ज़्यादा अहम कौन? फरमाया उसका शौहर, हस्बैंड। कितनी वाज़े बात है अगर इसी को देखा जाए। अब बेटे माओं से लापरवाह, नौकर समझते हैं ना माँ को, मुझे इतने बजे नाश्ता चाहिए, इतने बजे खाना चाहिए, मेरे कपड़े इस्त्री होने चाहिए, मेरे दोस्त आ रहे हैं उनके लिए ये बनाना होगा, हमें कोई डिस्टर्ब ना करे, खुद 4-4 बजे तक बाहर रहेंगे। माँ को नींद नहीं आती कि बेटा कब वापस आएगा। माँ को क्या समझ लिया, बाप को सिर्फ जी मुझे ये ले दें, मुझे ये ले दें, फरमाइश पूरी ना करें तो वो बाप नहीं है।
ये हाल हो गया। क्यों? इसलिए कि हमने दीन को समझा और सीखा नहीं। अगर सीखते और समझते तो हमारा ये हाल ना होता। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, अल्लाह फरमाता है ये जो ध्यान करने वाले, समझने वाले, गौर करने वाले हैं, उनके लिए इसमें बहुत सी निशानियां हैं। हम अगर कोशिश करेंगे तो इंशाल्लाह ये बातें अच्छी हो जाएंगी, नहीं करेंगे तो फिर हमारे मामलात दुरुस्त हो सकते नहीं। कोई दिन जाता होगा जब कोई केस नहीं आता। शाम को बैठता हूँ, लोग आते हैं, बीवियाँ आती हैं ससुराल की शिकायत करने, कोई मर्द आते हैं बीवियों की शिकायत करने, सुनता हूँ और यही हैरान होता हूँ कि इन दोनों को मालूम क्यों नहीं है। उनको थोड़ा सा समझाएं, जो समझ लेते हैं वो आसानी हो जाती है, जो नहीं समझते उनकी मर्ज़ी, ज़िंदगी उनकी है, उनके पास अपनी मर्ज़ी है। नहीं मानेंगे तो मेरा कोई नुकसान नहीं होगा, अपनी ज़िंदगी ख़राब करेंगे। हमें हर रिश्ते नाते को समझना चाहिए। हर रिश्ते के हुकूक भी हैं, फ़राइज भी, राइट्स भी हैं, ड्यूटीज़ भी हैं। ड्यूटी कोई नहीं देना चाहता, राइट्स सब चाहते हैं, मेरा हक मुझे मिले। तो तुम्हारे ज़िम्मे ड्यूटी है, तुम अपना हक लेना चाहते हो तो दूसरे का फ़र्ज़ अदा करो, वो अपना हक चाहता है तो उस पर जो फ़र्ज़ आपका है वो अदा करे। तो इस तरह चलता है। आप देख लें, गवर्नमेंट आपसे टैक्स लेती है, उसका क्या मतलब होता है टैक्स लेके आपको सहूलतें देना। लेकिन वो सहूलतें ना दें तो फिर आपको जुलूस निकालने पड़ते हैं ना, फिर एहतजाज करना पड़ता है। नतीजा क्या होता है? हुकूमत का अवाम का रिश्ता बिगड़ जाता है। तो इस्लाम ने वेलफेयर, जिसको कहते हैं ना भलाई, बहबूद, खुशहाली सिखाई है, इंसान ने अपने रवैयों से इसको ख़राब कर लिया है। और जो अपने आप को सुकरात बुकरात समझते हैं, बड़े सियाने समझते हैं, ज़्यादा खराबियाँ वो डाल देते हैं, क्योंकि उनको दीन के अहकाम मालूम नहीं है, अपनी अकल से सोचते हैं नहीं ऐसा नहीं ऐसा, उसका भी कुछ हासिल नहीं। अल्लाह और उसके रसूल से बेहतर कानून किसी का, उनके फरमान से बेहतर, बेहतर क्या उनके बराबर भी किसी का नहीं है। गौर करना चाहिए। हमें हुक्म है घर जाएं, घर वालों को सलाम करें। क्या करें? ऊंची कहिए। आप करते हैं? बीवी सलाम करे, बच्चे सलाम करें, आप सलाम नहीं करते। क्यों? आप अपने आप को कुछ समझते हैं? हालांकि जो सलाम में पहल करता है ज़्यादा नेकियां लेता है, और इससे तवाज़ो आती है, आजी आती है, तकब्बुर ख़त्म होता है। ये जो आप में गुरूर आ जाता है ना, ये आप दूसरों को सलाम करें, आपका गुरूर टूटेगा। हमें हुक्म दिया गया अजनबी हो या आशना। आशना का मतलब जानने वाला, अजनबी जिसको नहीं जानते। मुसलमान हो उसको सलाम करो, उसको सवारी वाला पैदल को सलाम करें, आने वाला घर में आए घर वालों को सलाम, शौहर को भी। आप घर में जाएं सलाम करें, उनको खुशी होगी या नहीं होगी पूछ रहा हूँ। लेकिन हम बाहर वालों को कर लेंगे, बाहर वाली को कर लेंगे, घर वाली को नहीं करते। हमारी ये भी तबीयत हो गई। अब आप मुझे ये बताइए, बच्चों के साथ वो सारा दिन घर में होते हैं, मुझे ये बताइए आप जाएं उनसे, वो आपका इंतज़ार कर रहे होते हैं। हमें कहा गया घर जाओ तो बच्चों के लिए कुछ ले जाओ, बहनों बेटियों के लिए, बीवी के लिए कुछ ले जाओ, भले छोटी सी चीज़ हो, खुशी होगी या नहीं होगी? दूसरों के यहाँ जाते हैं, दोस्तों के यहाँ तोहफा लेके जाते हैं, अपने घर लाते हुए क्या होता है? नहीं जी, राशन तो देते ही है ना, सारा खर्चा मैं ही कर रहा हूँ। मोहब्बत की एक छोटी सी कोई निशानी साथ दे दे, कोई फूल दे दे, कोई टॉफ़ी दे दी, कभी कोई और चीज़ दे दी, चॉकलेट जो सही बनी हो वो दे दी। गलत चॉकलेट नहीं लेना, क्योंकि वो बहुत सी गलत बनती हैं, एनिमल फैट, उसमें सुअर की चर्बी डाल देते हैं। तो हम अब बच्चों के लिए आप कुछ ले जाएँ, कितने खुश होते हैं। तो खुशियाँ बाँटनी चाहिए, गलत खर्चों से बचें, हो सके तो मोहब्बत दें, मेहरबानी रखें, ताकि घरों में अमन भी रहे, सुकून भी रहे। ये ना हो कि आप आएँ और आपको लगा कि मैं पता नहीं कहाँ आ गया हूँ, बार ही अच्छा था, वो वाला माहौल ना हो।
वो कब होता है? जब आपके रवैये ख़राब होते हैं, आप अच्छी बातें नहीं करते, अच्छी टोन में, अच्छे लहजे में नहीं करते, सख्त लफ्ज़ बोल देते हैं, आपके अंदर नरमी नहीं होती है। नतीजा क्या है? हमें, मुझे याद है, वालदा मोहतरमा, अल्लाह ताला रहमत फरमाए उन पर, अस्पताल में आखिरी दिन तो मैं कोई बहन भाइयों में से किसी से बात कर रहा था, तो वो उस वक्त भी मुझे टोक रही थी, आराम से बोल, नरमी से बोल। तो सिखाया जाता है, गलतियां होती हैं हम सब से, तो हमें कोशिश करनी चाहिए, मगर हम शरीयत को ना सीखते हैं, ना समझते हैं, ना अमल करते हैं। ऐसा हरगिज़ अच्छा ऊंची। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बीवी ने दूसरी बीवी को कोई लफ्ज़ कहा, हुजूर ने फरमाया तू भी उसको कह ले। क्या मतलब? ताकि दोनों में ऐसा ना हो कि किसी एक का दिल बुरा हो जाए, तफरी। लेकिन झूठ बोलने की इजाज़त नहीं। मैं बता रहा हूँ प्यार की बातें। हुजूर की एक जौजा को चीज़ बना के लाई, उन्होंने दूसरी से कहा तुम खाओ, उसने कहा मैं नहीं खाऊंगी, उन्होंने कहा तुम अगर नहीं खाओगी मैं तुम्हारे मुंह पे मल दूंगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीच में बैठे थे, हुजूर हट गए, उन्होंने मल दिया, फरमाया तू भी इसके मुंह पे लगा दे। क्या मतलब? प्यार सिखाया। हमारे यहाँ लड़ाई सिखाई जाती है, छोटी छोटी बातों पर शिकायतें होती हैं। अल्लाह करे हमें अदब भी मिले, सबक भी मिले, नेकी भी मिले, राहत भी मिले। कोशिश करेंगे तो होगा। कहते हैं ना, जो बोओगे वही काटोगे। आप तलखियाँ दे के मोहब्बतें हासिल कर सकते नहीं, सख्तियाँ करके आप नरमी हासिल कर सकते। बच्चों को आप बिगाड़ते हैं कोसने देकर, गलत लफ्ज़ बोलकर, उनकी आदत भी पहले लाड बहुत कर लिया, फिर उसके बाद आप चाहते हैं नहीं ये सीधे हो जाए, तो बिगाड़ा तो खुद ही है ना। फिर आ जाते हैं मौलाना साहब बच्चा ऐसा हो गया, तो क्या खिलाया था, कमाई हलाल थी या नहीं थी। अच्छा, बहुत से लोग जो है ना वो अपनों पे खर्च करने को शर्म महसूस करते हैं, दूसरों पे खर्च करने को, दोस्तों पे लुटा देंगे, बहन भाइयों को, बीवी बच्चों को। नहीं, दिखावे का होगा, किसी को और को देना तोहफा तो महंगे से महंगा दे देंगे, घर में कुछ भी गलत बात है। दोस्तों का हक नहीं है, मियाँ बीवी बहन भाइयों का हक है, उसके बारे में पूछा जाएगा तुमसे, सवाल होगा, दोस्तों के बारे में सवाल नहीं होगा। और दोस्त जब तक पैसा है दोस्त हैं, पैसा नहीं है तो कोई पूछता है आपको? पूछ रहा हूँ, मुश्किल में कहाँ जाते हैं सब, कोई नज़र नहीं आता। वैसे आपको मिलने आ जाएंगे, खुशी की तकरीब हो आ जाएंगे, बीमार पड़ जाएं आप, खून देना पड़े कोई नज़र आएगा? वो खर्चा तो उठाना पड़े कोई आएगा? कोई इक्का दुक्का, बाकी सब मतलब के यार। तो जिनका हक है उन पर, बहन भाई कैसे ही हों काम आएंगे, औलाद कैसी हो काम आएगी, माँ बाप भले आप उनको अच्छा ना समझें वही काम आएंगे। इन रिश्तों की कदर करनी, करनी, आवाज़ नहीं आई, करनी चाहिए। आपको याद दिलाने के लिए कहलवाता हूँ कि तवज्जो दें। तो शादी, खुशी की शादी लफ्ज़ फ़ारसी ज़बान का है। आप शादी निकाह को कहते हैं, शादी के माने निकाह के नहीं है, शादी के माने खुशी के हैं। लेकिन आपके यहाँ रवाज हो गया कि निकाह के को भी आप शादी कहते हैं, कुछ लोग ब्याह कहते हैं। तो ये निकाह जो है, शादी जो है, ये खुशी होनी चाहिए, इसमें खराबी ऊंची। देर करना, मुनासिब रिश्ता आए तो देर नहीं करनी चाहिए। वो जो चार पांच काम शरीयत ने कहा ना जिसमें देर ना करो, उसमें ये भी है कि लड़की बालिग हो गई, अच्छा रिश्ता आया फौरन कर दो, नहीं जी अभी तो छोटी है, अभी तो पढ़ रही है, फिर उम्रें गुजर जाती हैं, फिर अच्छे रिश्ते नहीं मिलते, फिर मुफाहमत करनी पड़ती है, उसके नतीजे में और क्या खराबियाँ आती हैं। जैसे नमाज का टाइम हो जाए जल्दी अदा करो, हज के काबिल हो गए हो जल्दी कर लो, उम्र का कोई पता नहीं है, कर्ज़ लिया है अदा करने में जल्दी करो। इसी तरह लड़की जवान हो जाए तो शादी में देर। आवाज़ आए, आवाज़ आए। मैंने अक्सर से ये सुना, जी अभी तो बच्ची है,
हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह 15.5 साल की उम्र में हुआ था। अब आपकी गवर्नमेंट ने 18 साल रख दी है कम से कम मुद्दत, चलो 18 में 19 में कर दो, 30-30 की हो जाए। नहीं जी, वो पसंद नहीं है। खाम खा लड़कियों ने भी अलग फरमाइशें, लड़कों ने भी, ऐसे लड़कियां देखते हैं जैसे पता नहीं को जानवर पसंद कर रहे हैं कुर्बानी के लिए। दूसरे की इज्जत का भी ख्याल रखो, उसकी दिल आज़ारी का भी ख्याल करो। तुम्हारे भी घर में बहन बेटियां होंगी, कुछ अच्छा सलूक करें। लेकिन मुआशरा बिगड़ा हुआ है और उसको मजीद बिगाड़ा जा रहा है, क्योंकि आपके यहाँ ये जो शर्मो हया वाला कदरों वाला मुआशरा है, ये बाहर वाले पसंद नहीं करते। वो चाहते हैं आपको भी बेगैरत बना दें और आप बनने को तैयार हैं। आपके यहाँ बाकायदा वो माहौल बनाया जा रहा है, और जब से ये आपका इंटरनेट आया और ज़्यादा उसको, पहले तो था कभी कोई चले गए देख लिया पढ़ लिया, अब तो हर एक के हाथ में आ गया है। बहन बेटी किससे चैटिंग कर रही है आपको कुछ पता? ये मैं बातें क्यों कर रहा हूँ, हमारे घरों में बेबरकती की वजह क्या है हम नहीं पहचान रहे, हम गौर नहीं कर रहे। ये बातें हैं, झूठ आ गया, गीबत आ गई, मुनाफिकत आ गई, एक दूसरे से हम एतबार उठ गया। नतीजा क्या है? जो सुकून आराम मिलना चाहिए था वो नहीं। जिस रिश्ते में झूठ आ जाए वो चलता चलता, हाँ धक्का देते रहो उसको, वो चलता नहीं, क्योंकि जहाँ झूठ आ जाएगा फिर वहाँ प्यार रह सकता नहीं। ये झूठ बहुत बीमारियों की जड़, ये असल जड़ है, इससे आदमी को बचना चाहिए। तो ये आयत मैंने आपके सामने पढ़ी। अब मैं आपको एक ज़रा सूफियाना बात भी बता दूं। एक है हमारा जिस्म, एक है रूह। रूह और जिस्म, रूह को नफ्स के साथ ब्याह दिया गया है। सूफियाना बात समझाने के लिए कर रहा हूँ। अल्लाह ताला ने नफ्स और रूह को पैदा करके यूं समझें जैसे उनका निकाह कर दिया, ताकि रूहें नफ्सों से सुकून पाएं। इस जिस्म में जब रूह आ गई तो अब रूह को भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए, जिस्म को भी नहीं होनी चाहिए। मैं जिस्म से वो काम करूं कि रूह खुश हो और रूह को आराम मिलेगा तो मेरे जिस्म को आराम मिलेगा। मगर क्या कर रहे हैं, रूह के तकाजे। लोग कहते हैं मौसीकी रूह की ग़िज़ा है, आपने ये जुमला सुना होगा, मौसीकी कहते हैं रूह की ग़िज़ा है। तो मैंने कहा जब रूह निकलती है तो उस वक़्त कुरान नहीं पढ़ा करो, मौसीकी बजाया करो। जब तुम्हारे यहाँ मैयत हो जाए तो कुरान नहीं पढ़ा करो, तुम उस वक़्त मौसीकी बजाया करो, क्योंकि रूह की ग़िज़ा है। उस वक़्त कुरान पढ़ते हो क्योंकि मौसीकी रूह की ग़िज़ा ऊँची कह दें नहीं। आदम अलैहिस्सलाम ने अम्मा हव्वा से सुकून पाया। अगर अम्मा हव्वा ना होती तो आदम अलैहिस्सलाम हालांकि जन्नत में रहते थे मगर कोई बात करने वाला नहीं है, कोई हम नफस नहीं है, उसके बावजूद उनको वो आराम नहीं था। अल्लाह ने उनके जोड़ को बनाया, पता क्या चला, ऐ इंसान तेरे अंदर नफ्स भी है रूह भी है, दोनों के तकाजे को समझ। जिस्म के तकाजे पूरे करने हैं तो शरीयत के अहकाम पर अमल कर, रूह के तकाजे पूरे करने हैं तो रूहानी तकाजे पूरे कर। जिक्र करना, फिक्र करना, नमाज की पाबंदी, पाकीज़ा रहना, अच्छा कलाम करना, ये सारी बातें हैं। अल्लाह तौफीक दे जिसको, जितना गौर करेंगे उतनी ही बात समझ में आएगी। अब एक दो मसले और कर दूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मैंने आपको ये बातें सुनाई होंगी। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं,
हुजूर मेरे पास थे एक उम्र रसीदा, जिसको आप बूढ़ी कहते हैं, ओल्ड, एक औरत आई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे मुस्कुराकर बातें की। जैसे पुरानी यादें ताज़ा करते हैं ना, उसका क्या हुआ, फिर उसका क्या हुआ, हुजूर मुस्कुराकर उनसे बातें करते रहे। जब वो चली गई खातून, हज़रत आयशा फरमाती हैं, मैंने पूछा ये कौन थी, हुजूर ने फरमाया ये खतीजा की सहेली थी, पहली बीवी की सहेली थी, आई थी तो मैं उससे पुरानी यादें बातें कर रहा था। तो हज़रत आयशा के मुंह से निकला, आप अभी तक हज़रत खतीजा को याद रखते हैं, अभी तक याद करते हैं, हालांकि अल्लाह ने आपको उनसे बेहतर बीवी यानी मैं दे दी हूँ, मैं कुंवारी हूँ। हुज़ूर ने फरमाया खतीजा को कुछ ना कहना, ए आयशा खतीजा को कुछ ना कहना, उसने मेरा उस वक्त साथ दिया है जब किसी ने साथ नहीं दिया था, जब लोग मुझे बुरा भला कहते थे वो मेरे साथ मेहरबानी करती थी, लोग मुझसे हाथ रोकते थे वो मुझ पे खर्च करती थी, अल्लाह ने उसी से मुझको औलाद दी। पैगाम मैंने क्या देना है इस वाक़े को सुनाकर, कि जिस तरह आपको अपने दोस्त प्यारे हैं, बीवी की सहेलियां भी हों तो उनसे आपको नफरत नहीं करनी, बशर्ते कि वो गलत ना हो, ठीक है ना। उसके बहन भाइयों से भी उसी तरह आप लगाव रखें जैसे अपने बहन भाइयों से। आपका कोई आ जाए तो आप खुश हो जाएं, उसका कोई आ जाए तो आप नाराज़ हो जाएं, इसी तरह बीवी उसके मैके से कोई आए तो खुश, और अगर ससुराल से कोई आए तो नाराज़, इस तरह नहीं होना चाहिए। वो मेरे मुंह पर आ गई है बात, पंजाबी की कहावत है, वो है पंजाबी की, सुनी पंजाबी में हुई हुई है, कि अम्मा दे आए पेके, अम्मा लाल गुल्ले सेके। माँ की तरफ से कोई आया है ना, माँ के माँ बाप की तरफ से, घर की तरफ से, तो वो खूब उनके लिए अच्छे अच्छे खाने पकाती। बाबे दा आया कोई, अम्मा सुज पड़ोला होई। हैं, शोहर की तरफ से कोई आ गया तो माँ का मुंह बन जाता है, ये क्यों आ गए, हैं, खाम खाम मुंह बना लेते, ये नहीं होना चाहिए। दोनों तरफ का ख्याल रहना चाहिए, ये भी आपको बता दिया। दूसरी बात ये कि मिट्टी से बने हो, ज़ेहन में रखो, किससे बने हो, मिट्टी से। आजिज़ी सीखो, अकड़ अच्छी नहीं, आजिज़ी सीखो, इसी मिट्टी के अंदर जाना। जब आप मिट्टी पे अकड़ के चलते हैं ना, तो वो कहती है मुझ पे अकड़ के चढ़ने वाले, आना मेरे अंदर ही है, फिर देखना क्या सलूक होगा। और हदीस में आता है जब इंसान, नेक इंसान मरता है तो आसमान रोता है कि मेरे नीचे नेकी करने वाला चला गया, ज़मीन रोती है मेरे ऊपर नेकी करने वाला चला गया। और जो बुरे होते हैं उनके लिए तो वो कहते होंगे जान छूटी, जिस तरह आप कहते हैं चला। तो ऐसे ना बनो, जब तुम दुनिया में आए थे तुम रो रहे थे, दूसरे हंस रहे थे, जब तुम दुनिया से जाओ तुम हंसते हुए जाओ, दूसरे रोए कि क्या खो दिया है हमने। इंसान को आजिज़ी होनी चाहिए, और अपने घर वालों के साथ भी नरमी का सलूक, भलाई का सलूक, जितनी नेकी करेंगे अजर पाएंगे। माँ बाप नहीं रहते तो फिर बहनें भाइयों के ज़िम्मे होती हैं। छोटा दिल होता है, हुजूर ने फरमाया ना लड़कियों के लिए जब कोई आओ तोहफा ले आया करो, उनका दिल छोटा होता है, छोटी सी बात से खुश हो जाती हैं। अब भाई जो होते हैं वो अपनी बीवियों के हो जाते हैं, बीवियां लाजमी बात है अपने काबू में रखना चाहती हैं, नतीजे में फिर वो चीज़ नहीं। अगर एक दूसरे को पहचाने, बोझ ना समझें, तो फिर रहमत ही रहमत है, भलाई ही भलाई है, खूबी ही खूबी। तो अल्लाह फरमाता है इसमें तुम्हारे लिए निशानियाँ। अब अगली आयत पढ़ रहा हूँ, उसका कुछ हिस्सा मैंने बयान किया, वो मज़ीद करता हूँ। यहाँ तक मियाँ बीवी की बात थी, अगर किसी को कोई ख़ास मसला पूछना हो तो बता देना। मैंने सिर्फ कहा ना जाने से पहले जुमे में भी बयान कर गया था, अभी भी ये आपके सामने थोड़ी सी बात की है, हालांकि ये मौजू ऐसा है वाकयात पे आया तो फिर कई जुम्मे लग जाएंगे।
अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वमिन आयाती खल्कुस समावाति वल अर्द, और उसकी निशानियों में से है आसमानों और ज़मीन की पैदाइश। आसमानों को भी अल्लाह ने बनाया, ज़मीन को भी ऊंची, ये उसकी निशानियों में से है। ज़मीन कोई और बना सकता है? बग़ैर सुतून के आसमान खड़े हैं कोई बना सकता है? वख्तिलाफु अलसिनातिकुम व अलवानिकुम, और तुम्हारी ज़बानों और तुम्हारी रंगतों में इख्तिलाफ़ रखा, मुख्तलिफ़ एक जैसी रंगत सबकी नहीं है, एक जैसी बोली ज़बान सबकी नहीं है। इन्ना फी ज़ालिका लआयातिल लिलआलिमीन, बेशक इसमें निशानियां हैं जानने वालों के लिए। ये मैंने आपको बताया था कुछ आयतें हैं जिसमें अल्लाह की निशानियों का जिक्र। पहली निशानी का जिक्र क्या है पहली आयत में, कि उसने तुम्हें पैदा किया मिट्टी से और दुनिया में तुम्हें फैला दिया। फिर दूसरी निशानी मियाँ बीवी की, उसमें गौर करने वालों के लिए निशानी। और फिर अब ये तीसरी निशानी जानने वालों के लिए, क्या मतलब ज़मीन व आसमान को जानना चाहिए, जानना चाहिए। जानना चाहिए। चांद पे तो चले गए, जाने कुछ नहीं। सैयारों पे कहकशाओं पे कमंदे डाल दी, क्या जाने, ना अल्लाह को पहचाने, ना हकीकत को पहचाने, ना कायनात को पहचाने। जानो ये ज़मीन इसमें क्या कुछ है, ये आसमान इनमें क्या कुछ है, ये फ़ज़ा। अल्लाह ने बनाया है ज़मीन को भी और आसमान को भी। अब आसमान मैं आपको ज़रा समझा दूँ, समवुन, समावात का लफ्ज़ आता है ना, समावात जमा है समवुन, माने ऊंचाई के, बुलंदी के। आसमान ऊंचे हैं, ज़मीन नीचे है। ज़मीन पर आप चलते हैं, आसमान आपके ऊपर जैसे शामियाना टेंट लगा हुआ साहिबान। जहन में रहे ज़मीन मिली हुई है, सात ज़मीनें हैं मगर एक दूसरे के साथ मिली हुई हैं, इसीलिए अर्ध का लफ्ज़ आता है, मिली हुई। समावात प्लूरल जमा आती है, एक आसमान से दूसरे आसमान के दरमियान लंबा फासला है, सातों आसमानों के दरमियान फासला, ज़मीनें मिली हुई हैं। कुछ लोगों ने, मैंने आपको मेराज की रात के बयान में सुनाया था, कुछ लोग कहते हैं जी आसमान का कोई वजूद नहीं है, आसमान अगर होता तो नज़र आता, जो चीज़ नज़र नहीं आती वो है नहीं, होती तो नज़र आती। ऐसे लोगों को 10 जवाब दिए हैं फिर उनको समझ आ जाती है। मैंने आपको एक वाक़या सुनाया था समझाने वाले के लिए, फिर सुना देता हूँ। एक शख्स ने किसी बुज़ुर्ग से 3 सवाल किए। पहला सवाल, जो चीज़ होती है वो नज़र आती है, अल्लाह है तो नज़र क्यों नहीं आता? नज़र आना चाहिए क्योंकि जो होता है वो नज़र। दूसरा ये कि जो कुछ करता है अल्लाह करता है, फिर बंदे का नाम क्यों आता है? खालिक हकीकी, फ़ाइल हकीकी, अल्लाह जो करता है अल्लाह करता है, फिर बंदे का नाम क्यों लगता है? सवाल ये कि शैतान है, आग में ही डाल दिया जाएगा तो उसको आग से क्या तकलीफ़ होगी? बुज़ुर्गों के पास मिट्टी का ढेला, मिट्टी का ढेला, ढेले को इंग्लिश में आप जो नाम दे लें, ढेला पड़ा हुआ था, उन्होंने मारा उसको, उसके सर पे आके लगा, वो चीखने लग गया, ये कैसा आदमी है? मैंने सवाल किया, उन्होंने कहा मैंने तेरे तीनों सवालों का जवाब दिया है, मैंने तेरे तीनों सवालों का जवाब दिया। वो चला गया, उस ज़माने का जो भी थाना समझ लीजिए,
कोतवाल जो था उसके पास चला गया कि मैंने इससे 3 सवाल किए, इसने मुझे डेला मारा, मेरे सर में दर्द हो रहा, तकलीफ़ हो रही है। उन्होंने उनको बुला लिया जिन्होंने ढेला मारा था, आओ जी बाबा जी इसने आपसे 3 सवाल किए थे। जी बिल्कुल किए थे। आपने इसको ढेला मारा है? जी बिल्कुल मारा है। क्यों मारा? हमें इसकी बातों का जवाब दिया, इसकी बातों का। वो जवाब कैसे? इनका इसने पहले पहला सवाल ये किया था, जो चीज़ होती है वो नज़र आती है, ये इसका था सवाल था कि जो चीज़ होती है वो। इसने आपके पास आके शिकायत की है इसके सर में दर्द हो रहा है, इसके सर में, तो इससे पूछें ज़रा दर्द दिखाए ना, क्योंकि इसका कहना है जो चीज़ होती है वो नज़र आती है, और ये कह रहा है इसको यकीन है कि दर्द है तो दिखाए। ये अल्लाह के बारे में कह रहा है पहले दर्द तो दिखा ले, पहला जवाब। दूसरा इसने सवाल किया था कि जो करता है अल्लाह करता है, फिर बंदे का नाम क्यों लगता है? तो इसको ढेला अल्लाह ने मारा, मेरी शिकायत क्यों कर रहा है? खुद इसका कहना है जो करता है वो अल्लाह करता है, बंदे का नाम क्यों आता है? तो इसको ढेला अल्लाह ने मारा, ये मेरी शिकायत क्यों कर रहा है? ये इसका दूसरा जवाब हो गया। तीसरा ये कि इसने कहा शैतान आग से बना है, उसको आग में डाल दिया जाएगा तो उसको क्या फ़र्क पड़ेगा, क्या होगा? तो ये इंसान है ना, किस चीज़ से बना है? मिट्टी से। मैंने जो चीज़ मारी है वो क्या है? मिट्टी। तो इसको तकलीफ़ क्यों हुई है? ये इसका तीसरा जवाब है। तो बाज़ लोगों को आसानी से समझ बात आती, कहते हैं जी आसमान है तो नज़र क्यों नहीं आता? हवा है या नहीं है? दिखाओ कहाँ है, नज़र आती है। अब कहेंगे पत्ता हिल रहा है, तो पत्ता हिलना हवा होने की निशानी है, हवा नहीं है। हवा दिखा सकते हैं ऊंची? तो ये जो लोग एतराज़ करते हैं ये अक्ल के लिहाज से भी पैदल है, क्या है? ऊपर वाला खाना खाली है। इनको बात समझ नहीं आती। अल्लाह फरमाता है उसकी निशानियों में से है ये ज़मीन आसमान जो उसने बनाए। ये ज़मीन बनाना, आसमान बनाना अल्लाह की निशानियों में से है। 7 आसमान, 7 ज़मीन है, 14 तबक। कहते हैं ना लोग तुम्हारे 14 तबक रोशन हो जाएंगे, तो 14 तबक, तबक कहते हैं थाल को। 7 ज़मीनें, 7 आसमान, तबक थाल जैसे हो गए। तो ये अल्लाह की निशानी है, उसने बनाए हैं, ये उसी की वजह से कायम है। हम कायम रख सकते? ज़मीन जब हिलती है दुनिया रोक सकती है? बताइए, जलजला, अर्थक्वेक, ट्रेमरिंग, सुनामी, क्या क्या नाम रखे हुए? 1 सेकंड में, 2 सेकंड में पूरी ज़मीन हिल जाती है या नहीं हिल जाती है? कौन हिलाता है ऊंची? ये आसमान बगैर सुतून के खड़े हैं, कब से बने हुए हैं, खड़े हैं अपनी जगह, हिलते हैं ऊंची? किसने बनाए? ये उसकी निशानियों में से। इंशाल्लाह ये बयान जारी है। ज़मीन व आसमान का जिक्र शुरू हुआ है, मियां बीवी के हवाले से आज ज़्यादा बातें की। ये ज़मीन व आसमान की बातें इंशाल्लाह अगले जुम्मे फिर इनका जिक्र करेंगे। अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए के सही बयान हो, गुफ्तगू में मुझसे कहीं कोई गलती हुई हो, अल्लाह ताला उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वालिही वसल्लम की बारगाह में तौबा करता हूँ। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुझे 10 साल के बाद जुनूबी अफ्रीका, साउथ अफ्रीका का सफ़र करना पड़ा। आपको पता है हर साल जाता था, लेकिन दरमियान में कुछ अरसा वीज़ा नहीं मिला, फिर कोरोना हो गया। 10 साल के बाद अचानक मुझे एक दिन पहले बताया गया कि जी आपका वीज़ा हो गया और आपने कल आना है। हालांकि मेरा इरादा था मैं यहाँ आशूर मुहर्रम यहीं करूँगा, लेकिन उन्होंने कहा फौरन, तो मुझे जाना पड़ गया। मैंने आपको इशारा कर दिया था जाने से पहले कि मुझे शायद सफ़र पर जाना पड़े।
बड़े अरसे के बाद गया था, टाइम ज़्यादा लगना था लेकिन ज़्यादा टाइम नहीं लगाया। वहाँ से वापस आया तो मुझे इस्लामाबाद में एक इंटरव्यू था। पिछले जुम्मे में पाकिस्तान आ गया था लेकिन कराची नहीं आया था, इस्लामाबाद में था, तो इसलिए एक जुम्मे का नागा ज़्यादा हो गया, चार जुम्मे लग गए। तो आप लोग आते रहे होंगे, उम्मीद तो यही है। मौलाना शहजाद तुराबी साहब ने शायद जुम्मे पढ़ाए, आप लोग आते रहे, आपकी मेहरबानी। एक तो ये सफ़र में वहाँ गया था, इतने अरसे बाद गया तो मैंने कहा कि मुझे लोगों से मिल लेने दो, एक आधा प्रोग्राम रख लेना, मगर उन्होंने एक दिन में दो दो तीन तीन प्रोग्राम किए। इतना सफ़र कराया, इतने प्रोग्राम किए, बड़ी पज़ीराई, बड़ी मोहब्बत से मिले। अल्लाह ताला उन सबको अजर अता फरमाए। आपके सामने आते हैं मुफ्ती आज़म अफ्रीका मौलाना मोहम्मद अकबर साहब हज़ारवी और मौलाना हाफिज़ इस्माइल साहब हज़ारवी। और उसके मौके पर कई मरतबा आया, आप लोगों ने देखा होगा, वो पूरे सफ़र में मेरे साथ रहे, बहुत ज़्यादा खिदमत भी की। अल्लाह और जितने अहबाब वहाँ पर, ख़ास तौर पर मेज़बान फैमिली और दूसरे, अल्लाह सबको बरकतें अता फरमाए। पीछे कुछ हस्तियाँ चली गईं हमारी मस्जिद के तामीर में। KDA के चीफ इंजीनियर थे नवीद मिर्ज़ा साहब, बड़ा तआवुन करते थे, बड़ी मोहब्बत करते थे, वो इंतकाल कर गए। इसके अलावा कुछ उलमा वो दुनिया से चले गए। कुछ दोस्तों के घरों में एक नौजवान थे हमारे, अक्सर आप लोग देखते होंगे, शक्ल से पहचानते होंगे, शेख शकील अहमद उनका नाम था, चावल का कारोबार करते थे। उनके वालिद मेरे वालिद साहब क़िबला के अकीदत मंदों में और एक तरह से काफ़ी अरसा साथ रहे। नौजवान था, अचानक बीमार हुआ और चंद दिनों में ही उसकी वफात हो गई, इंतकाल कर गया। बहुत अफसोस, अक्सर जुम्मा भी यहाँ पढ़ते थे, तआवुन भी करते थे और उकाड़े से उनका ताल्लुक था। कुछ अरसा पहले उनकी वालिदा इंतकाल कर गई, फिर वो भी चले गए। अल्लाह ताला इनकी मगफिरत फरमाए। मौलाना सैयद मुजफ्फर हुसैन शाह साहब की सास साहिबा, उनके बच्चों की नानी, वो इंतकाल कर गई। मौलाना अब्दुल हक बिंदियालवी साहब, वो इंतकाल कर गए। और भी जितने लोग, अल्लाह उन सब की, ईमान वालों की मगफिरत फरमाए। पाकिस्तान में क्या कुछ हुआ आप लोगों के सामने हैं। पिछले खान साहब की गिरफ्तारी हो गई, इत्तेहादी हुकूमत जो बनी थी उसकी मुद्दत पूरी हो गई, दूसरी निगरान हुकूमत आ गई। इस दरमियान बुरे वाकयात भी हुए। बहावलपुर यूनिवर्सिटी के हवाले से जो वाकया, वो इंतहाई शर्मनाक, किस तरह लड़के लड़कियों को नशा और बुराई, पूरी दुनिया में जो वो ख़बर गई है वो ऐसी के आदमी उस पर जितना अफसोस करे वो कम। और उस केस को दबा रहे हैं क्योंकि उसमें बड़े लोग मुलव्वस हैं, किसी तरह उस आवाज़ को दबाना, क्योंकि बहुत बुरी बात। 800 का जिक्र आया है, सुना है हज़ारों उसमें लड़के लड़कियां, उनके साथ जो कुछ हुआ और किया जा रहा है, कौन कर रहे हैं, पढ़ाने के लिए माँ बाप भेजते हैं, उनको नशे पे लगा देना, उनसे बुराई करना, बच्चों के साथ, मुलाजिमों के साथ बदसलूकी के वाकयात रोज़ आप सुन रहे हैं, बच्चियों के साथ ज़्यादती, घर घरेलू मुलाजिमों के साथ तशद्दुद, बदसलूकी, बहुत अफसोस होता है। ऊपर से हुकूमत को बस नहीं चलता कि आपका खून निचोड़ लें। 13 किस्म के टैक्स बिजली के बिलों पे लगा दिए। मुझे कल किसी ने एक बिल दिखाया, घर बंद था, 0 यूनिट एक भी इस्तेमाल नहीं हुआ और 6000 रुपये का उसको बिल आया हुआ। गरीब आदमी, एक यूनिट इस्तेमाल नहीं हुआ और 6000 का बिल, और हमारी अपनी इस मस्जिद को 2-2 लाख रुपए का बिल भेज रहे हैं। मस्जिदों के लिए कोई रियायत नहीं है, क्यों? इनके खर्चे पूरे हो जाएं। जिनको 20 लाख तनख्वाह है उसको हज़ारों यूनिट फ्री, जिसकी 800-900 रुपए की दिहाड़ी है
उसके लिए 50 रुपए का यूनिट बना दिया एक, मुझे बताइए जुल्म है या नहीं है? और जालिम का अंजाम अच्छा अच्छा नहीं। कोई भी 75 साल में कोई एक ऐसा मिल जाता जो मुल्क बनाता, कोई कुछ लोगों ने कुछ काम किए ये नहीं कुछ किए, लेकिन खाया सब ने और खूब खाया और अभी तक सिलसिला रुका, ये जितने हैं इनको ना कब्र याद है ना हशर याद है, इनको डरना चाहिए। ये जो हराम खा रहे हैं नस्लों तक गुना भी जाएगा खराबियां भी जाएंगी। और अब बिजली के हवाले से कुछ लोग एहतजाज कर रहे हैं, एहतजाज करने वालों को पकड़ रहे हैं जो जुल्म कर रहे हैं उनके खिलाफ कुछ नहीं। इस दरमियान जो हादसा हुआ जड़ा वाले में, एक शख्स ने गैर मुस्लिम ने कुरान के सफ़े फाड़े, उन पे गालियां लिखी, नबी की तौहीन की, उस करने वाले को फौरन भगा दिया गया। जिन्होंने गुस्से में आके ईमान के जोश में एहतजाज किया उन पर मुकदमे बन रहे हैं, एक एक का चेहरा पहचान रहे हैं किसने घर जलाए किसने, जिसने भी घर जलाए गलत किया, जो गलत है वो गलत है, लेकिन जिसने ये काम किया पहले उसको तो पकड़ो ना, अगर उसको सजा नहीं दोगे तो फिर ये सिलसिले रुकने वाले। मुसलमान कलामुल्लाह की नबी की तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकता। लेकिन पूरी दुनिया में जनाब, हालांकि इसी पाकिस्तान में ईसाइयों ने 2 मुसलमानों को जिंदा जलाया था, उस पर कितने ईसाइयों ने आके माफ़ी मांगी थी, मीडिया पे कितना कोई चीखा था, खुश और हुआ था, गैरों को खुश करने के लिए तस्वीर का एक रुख दिखा रहे हो जी, जो भी तोड़ फोड़ जलाओ घेराव करे हम हरगिज़ उसका कोई साथ नहीं देंगे ना उसकी हिमायत करेंगे, लेकिन जिसने गलत हरकत की है अगर उसको सजा नहीं दोगे तो फिर अमन हो सकता, फिर तुम भी बराबर के मुजरिम हो। दुनिया में अगर अपनी कुर्सी की वजह से बच भी जाओगे आखिरत में अल्लाह के अजाब से नहीं बचो। हम मुसलमान हैं, हम किसी नबी अल्लाह के किसी नबी के बारे में भी गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं। तो वो लोग क्यों इस्लामोफोबिया, उनको क्या तकलीफ़ है, वो क्यों बार बार हमारे नबी और हमारे दीन के ख़िलाफ़ करते हैं, पूरी दुनिया मुसलमानों के ख़िलाफ़ लगी हुई है, उनको मुसलमान गवारा ही नहीं है। तो सुन लें, एक भी मुसलमान जब तक जिंदा है नबी पे जान फिदा करेगा, कुरान की ताज़ीम के लिए जान फिदा करेगा। हम सहाबा अहले बैत के ग़ुलाम, हम इस्लामी शाइर इस्लामी मुकद्दसात की तौहीन बर्दाश्त कर सकते नहीं। हम जुल्म की तशद्दुद की मजम्मत करते, जिन्होंने घर जलाए गलत किया। अब हो सकता है घर जलाने वालों का नाम आ गया और जलाने वाला तीसरा अंसर हो, थर्ड एलिमेंट, शरारती उस मौके से फ़ायदा उठाते हैं, हो सकता है कादियानियों ने ये हरकत की हो, ये भी हो सकता है कि ये बकायदा कोई सोची समझी साजिश हो, तैयार की गई हो माहौल बिगाड़ने के लिए। तो हुकूमत को दोनों तरफ देखना चाहिए, अदल नहीं होगा तो बात बन सकती नहीं, मगर यहाँ गरीब के लिए कानून और है अमीर के लिए। आप 20 रुपये की चोरी करें तो अंदर जाएँ, 20 करोड़ की चोरी करें तो वज़ीर बन जाए, यही हो रहा है ना आपके यहाँ, यानी चोरी करो तो बड़ी करो ताकि ओहदा मिल जाए। अल्लाह माफ़ करे, जुल्म के साथ मुआशरे चल सकते हैं, हद होती है, कहते हैं ना जुल्म जब हद से बढ़ता है तो ख़त्म हो जाता है फिर, और जालिम का अंजाम अच्छा नहीं। अल्लाह ताला हुक्मरानों को हिदायत दे और हमें अच्छे हुक्मरान अता फरमाए। एक बात मेरे हवाले से, सोशल मीडिया ने शोर मचाया, उसका भी मैं हालांकि रात को जवाब दे चुका हूँ, आपके सामने एक बार फिर कह देता हूँ। 21 तारीख अगस्त की, आज क्या है, 26 है ना, 5 दिन पहले की बात,
मंडी बहाउद्दीन पंजाब में एक इलाका है, उसके करीब एक इलाका है भिक्की शरीफ, वहाँ पर हाफिज़ुल हदीस हज़रत अल्लामा पीर सैयद जलालुद्दीन शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार है। बहुत बड़े आलिम गुज़रे हैं, हमारे उस्ताद साहब क़िबला का भी उनसे ताल्लुक़ था, बहुत उनके बहुत से शागिर्द हैं, बहुत बड़े आलिम। उनके फ़र्जंद हज़रत पीर मोहम्मद मज़हर क़य्यूम शाह साहब का सादात हैं, उनका उर्स था, जिनका उर्स था उनके साहिबजादे ने मुझे, गद्दी नशीन ने मुझे दावत दी थी। मैं वहाँ गया, कोई प्रोग्राम ऐसा नहीं था कि उसमें जिस शख्सियत के हवाले से एतराज़ किया जाने लगा उनका कोई ज़िक्र भी नहीं था, उन्होंने आना भी नहीं था। मेरी वहाँ तकरीर हो गई, तकरीर ख़त्म करके मैं कुर्सी पर बैठा तो उन्होंने मुझे कहा कि आप कुछ मिनट ठहर जाएं, उलमा की दस्तार बंदी होनी है, हाफिज़ जो बने हैं, जो आलिम बने हैं, तो उनको पगड़ी बांध दीजिएगा। मैंने निकलना था, खैर मैं बैठ गया। इतने में मशहूर शख्सियत हैं अल्लामा सैयद इरफान शाह साहब मशहदी, वो स्टेज पर आए, क्योंकि उनका भी उसी घराने से ताल्लुक़। वो आए तो लोग उठे उनको मिलने के लिए, मैं अपनी कुर्सी से निकलने के लिए उठा तो उन्होंने मुझसे मुसाफ़ा किया, मैंने भी उनसे मुसाफ़ा कर लिया। लोगों ने उसकी फ़ोटो खींच ली, हर एक के हाथ में कैमरा है ना, फ़ोटो खींच ली। मैं कुर्सी पर एक मिनट के लिए बैठा तो वो मेरे आगे बैठे हुए थे, मैं कुर्सी पर था क्योंकि नीचे बैठा नहीं जाता। वो फ़ोटो लगा दी किसी ने सोशल मीडिया पर। इरफान शाह साहब के बारे में कुछ लोगों का इख्तलाफ़ है, उनकी कुछ बातों पर बरेली शरीफ से भी और दीगर कुछ इख्तलाफ़ है। मेरा उनका कोई ऐसा कोई मुकालमा नहीं हुआ, कोई बात नहीं हुई, सिर्फ मुसाफ़ा, कहते हैं ना हाथ मिलाना। उस पर कुछ लोगों ने जो उनके मुंह में आया मेरे ख़िलाफ़ बातें लिखी कि जी मैं उनकी गलत बातों की हिमायत कर रहा हूँ, उनसे मिल गया हूँ, उनका साथी हो गया हूँ, ये हो गया हूँ वो। क़ुरान कहता है बदगुमानी से बचो, बदज़नी से बचो, हदीस भी तालीम देती है। मगर मुझ जैसे शख्स के लिए लोगों ने कहा ये सुन्नी नहीं रहा, क्योंकि मैंने उनसे हाथ मिला लिया है। ये बातें जिन्होंने लिखी, हमने सारा रिकॉर्ड भी निकाल लिया, किस किस ने लिखा, क्या लिखा। मुझे हंसी आती रही, बेवकूफ़ लोग हैं, ना समझ किस पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, मुझ मेरे लिए कह रहे हैं कि मैं सुन्नी नहीं रहा सिर्फ इसलिए कि मैंने उनसे हाथ मिला लिया। क्या इतनी सी बात से मेरा ईमान चला गया, मेरे अकीदे बदल गए, या मैं गलत बातों का हामी हो गया। अजीब बात है, अगर हाथ मिलाने पर ही बात है तो ये जो लोग मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं वो तो काफिरों से भी हाथ मिलाते हैं, फिर मैं क्या उनके लिए कहूँ ये काफिर हो गए, काफिरों से मिल गए। अजीब बात है, रोना भी आया कि सुन्नियों ने क्या हाल कर लिया है अपना, कैसी कैसी बातें करने लग गए हैं। तो मैंने रात को जवाब दे दिया था, लेकिन चूंकि हो सकता है कोई आपके कान में भी डाले, कोई आपको भी कहे कि देखो जी ये फलां हो गए। मैं अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नी हूँ, और जैसा मैं सुन्नी हूँ दुनिया जानती है अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी रगों में जिस बाप का खून है वो सुन्नियत का बहुत बड़ा आलम है। लोग आज भी कहते हैं हम उकाड़वी वाले सुन्नी हैं। मैंने अगर उनसे हाथ मिलाया, उनकी कोई अगर गलत बात है, मैंने उसकी ताईद नहीं की है, या मैंने उनकी हिमायत नहीं की है। सिर्फ हाथ मिलाने को अगर तुम इस तरह कह रहे हो तो फिर मेरे पास भी है जवाब, मैं बहुत सख्त दे सकता हूँ, बहुत सख्त दे सकता हूँ, लेकिन मैंने वो अंदाज़ सीखा। मैं आपको यही कहूँगा मेरे बारे में, बदगुमानी से बचो, मुझे बदअकीदा कहने वालों तौबा कर लो, वरना तुम्हारा अकीदा ख़तरे में पड़ जाएगा, तुम कहीं ऐसा ना हो बदअकीदगी का शिकार हो जाओ, तुम्हारा अंजाम बुरा हो जाए।
अल्हम्दुलिल्लाह मैं सुन्नी हूँ, अल्लाह मुझे सही अकीदा सुन्नी बरेलवी रखे, मुझे इनसे किसी सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है, इन मुखालिफों से मुझे किसी ताईद की ज़रूरत नहीं है। तो ये जैसे मर्जी बोलते रहे, ये इस तरह कह के ख़ुद को जिस वबाल में डालेंगे इस वो ख़ुद भुगतेंगे। मैंने सिर्फ ये वजाहत की है, इतनी वजाहत। अगर अब भी उनको समझ नहीं आई है तो अल्लाह उनको तौफीक दे, और जो नहीं सुधरना चाहता है ना, तो मुझे बदअकीदा कहने वाला ख़ुद सही अकीदे पे रह सकता। अल्लाह ताला ऐसे फितनों से, ऐसे शरीरों से बचाए। मेरी अल्लाह से दुआ है, अल्लाहुम्मक्फिना शर्रहुम बिमा शिता वकैफ शिता इन्नका अला कुल्ले शैइन कदीर। अल्लाह मुझे काफ़ी है इनके शर से, वो जिस तरह चाहे वो ख़ुद इनसे जो चाहेगा करेगा, वो मुंतकिम हकीकी है, वो हर चाहे पर कुदरत रखता है। अल्लाह मुझे दीनो ईमान पर साबित कदम रखे। मलिक रमज़ान साहब, माली मन्नत पूरी हो गई है, 200 रुपया बकाया दे रहा हूँ, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। समीरा बेग, समीना बाजी, दुआ